कभी ऐसे साउंड इफेक्ट जो बस सुने हैं लेकिन पता ही नहीं कि कहाँ मिलेंगे और क्या टाइप करना पड़ेगा उसके लिए। तो बस जाना है इस वेबसाइट के ऊपर जिसपे दुनिया के सारे साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएंगे। करे इमोशन और मेम वाले साउंड इफेक्ट्स की एक अलग कैटेगरी बना के जो ट्रेंडिंग रील्स और यूट्यूब शॉर्ट्स पे चलते हैं वो सारे भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। नाम बताने से पहले यार 1 लाख सब्सक्राइबर इस साल में करवा दो, हम बहुत करीब है। और ये सारे साउंड इफेक्ट्स ना फ्री में डाउनलोड भी कर पाओगे और इस वेबसाइट का नाम है माई इंस्टेंट।